बना रहे हैं हलवा आटे का। एक काम करो, चार बिगाड़ो। गर्मा गर्म हलवा बना लिए हैं और निकाल देते हैं। आटे का हलवा है, मैं दुल्हनिया बन के बना रही हूँ। ऐसा लगता है कि निकाल के आटा का ना पानी बहुत जल्दी सूखता है। बन गया है हमारा आटे का हलवा।